शुद्ध गर्म पानी, हर बार कुछ ही मिनटों में। लाइट फ्लेम इलेक्ट्रिक केटल के साथ। ब्लैक टी हो या ब्लैक कॉफी, हर्बल ड्रिंक हो या सिर्फ गर्म पानी पीना हो, अब सब कुछ है आसान। स्ट्रॉन्ग स्टेनलेस स्टील बॉडी, 360 डिग्री रोटेटिंग बेस और कूल टच हैंडल, सेफ्टी और सुविधा दोनों एक साथ। स्मार्ट ऑटो शट ऑफ से आपको मिले पूरी शांति। लाइट फ्लेम इलेक्ट्रिक केटल